आज की रेसिपी मोमो और स्प्रिंग रोल का फ्यूजन होने वाली है, जो कि बहुत ही अलग तरह से बनेगी। और अगर आपको ये दोनों चीज़ें पसंद है तो आपको आज की रेसिपी बहुत पसंद आने वाली है। और इसका कमेंट सेक्शन में हमें नाम भी ज़रूर बताइएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस मज़ेदार सी रेसिपी की। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक बोल में लिया है 1.5 कप गेहूं का आटा। तो मैदा नहीं है, गेहूं का आटा है ये। और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक और इसमें पानी डाल के हम इसका एक हार्ड और स्मूथ डो लगाएंगे। तो ध्यान रखना है, डो जो है रोटी के आटे से हार्ड लगाना है, सॉफ्ट नहीं लगाना है। तो ये देखिए हमने एक हार्ड और स्मूथ डो तैयार कर लिया है। हम इसको कवर करके साइड में रखेंगे और फटाफट स्टफिंग बनाते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए यहाँ मैंने एक मिक्सिंग बोल लिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ पत्ता गोभी। तो आप देखें किस तरह से मैंने इसको लच्छे से काटे हैं। तो इसी तरह से बारीक बारीक काटना है इसको। इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ एक शिमला मिर्च स्लाइस की हुई। इसके साथ ही डालेंगे गाजर एक स्लाइस किया हुआ। इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा प्याज, बारीक कटा हुआ धनिया, 1 इंच अदरक का टुकड़ा जिसको कि मैंने छोटा छोटा काट लिया है, 1 हरी मिर्च बारीक कटी हुई, थोड़ी सी काली मिर्च। क्योंकि हम इसको स्प्रिंग रोल जैसा बनाने की कोशिश कर रहे हैं तो हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा सोया सॉस। तो ये डार्क सोया सॉस है, तो मैं करीब 1 टीस्पून डार्क सोया सॉस यूज़ कर रही हूँ। तो इसको तीखा करने के लिए हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा ग्रीन चिली सॉस और साथ में जाएगा थोड़ा सा रेड चिली सॉस। तो मतलब 1 टेबलस्पून ग्रीन चिली सॉस समझ लें और 1 टेबलस्पून रेड चिली सॉस। और अब हम इसमें डाल देंगे बहुत थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक ना सॉसेस में काफ़ी सारा होता है, तो एकदम थोड़ा सा ही डालेंगे। और बस इन सभी चीज़ों को हमें आपस में बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये ना बहुत ही यूनिक रेसिपी है, आपने शायद पहले कभी नहीं खाई होगी, पर मैं आपको रिकमेंड करूँगी एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, सबको बहुत पसंद आएगी। और सबसे अच्छी बात है कि हम इसको गेहूं के आटे और खूब सारी सब्जियों से बना रहे हैं, तो ये हेल्दी भी है और टेस्टी भी। तो ये देखिए सब्जियाँ और सॉसेस बहुत अच्छे से मिल चुके हैं। हम इनको साइड में रखेंगे और अब हम अपना आटा लेंगे। ये देखिए कितने बढ़िया तरीके से सेट हो गया है। और इसको हम 4 बराबर भागों में डिवाइड कर लेंगे इस तरह से। और बस इसके इस तरह से हम स्मूथ गोले तैयार करेंगे। तो ये देखिए मैंने चारों गोले तैयार कर लिए हैं। तो अब हम इनको बेलेंगे, तो एक एक करके बेलेंगे। तो आप इन पे हल्का सा ना मैदा या सूखा आटा डस्ट कर लें और इसको बिल्कुल पतला और बड़ा बेलें, मतलब जैसे कि रोटी बेलते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से हम इसको बेल लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसको बेल लिया है और आप देख लें एकदम रोटी जैसा पतला बेला है। और ये जो अब हमने स्टफिंग बनाई थी ना, हम इसके ऊपर अच्छे से इसको फैला देंगे। तो ये जो स्टफिंग है ना, आप तभी बनाइएगा जब आप ये रोल्स तैयार करने वाले हो, क्योंकि ना हमने इसमें नमक मिला दिया है। तो अगर आप इसको बहुत देर तक उठा के रखेंगे ना तो ये पानी छोड़ देगी। तो स्टफिंग को हम ना अच्छे से पूरी रोटी पे इस तरह से फैला देंगे। और अब हम इसको रोल करेंगे। तो ध्यान रखिएगा इसका ना अच्छा टाइट रोल बनाइएगा आप, इस तरह से दबा दबा के। ये देखें आप, तो ये देखिए मैंने इसको रोल कर लिया है और इसके जो साइड्स है ना, हम इस तरह से थोड़े से फोल्ड कर देंगे। बस इसको हल्का सा इस तरह से दबा देंगे तो ये अपने आप ही फोल्ड हो जाएंगे। तो बस इस तरह से हम सारे रोल्स तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने चारों रोल तैयार कर लिए हैं और आइए फटाफट इनको स्टीम करते हैं। स्टीम करने के लिए यहाँ पर मैंने स्टीमर में एक ग्रीस की हुई प्लेट लगा ली है और बस अब हम इन रोल्स को इस पर रख देंगे। तो ध्यान रखिएगा कि जो प्लेट है ना बहुत अच्छे से ग्रीस होनी चाहिए, नहीं तो रोल्स ना चिपक जाएंगे और फिर निकलेंगे नहीं। तो मेरा स्टीमर थोड़ा छोटा है तो मैं एक बार में 3 रोल स्टीम कर रही हूँ। तो बस हम इनको ढक देंगे और गैस की फ्लेम को हमें मीडियम हाई पे रखना है और कम से कम 10 मिनट तक इनको अच्छे से स्टीम होने देना है। तो रोल्स को मैंने 10 मिनट तक स्टीम किया है और आप देखें साइज़ में कितने बड़े हो गए हैं। तो इस समय हम गैस को ऑफ कर देंगे, इनको थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे, फिर हम इनको निकाल लेंगे। तो ये देखिए हल्के से ठंडे हो गए हैं, तो हम क्या करेंगे, इनको प्लेट से निकाल लेंगे। तो ये देखिए कितने आराम से निकल आए और इनको इस तरह की जाली पे रख देंगे जिससे कि अच्छे से ठंडे हो सकें और नीचे से सौगी ना हो। तो बस अब हम इनको पूरी तरह से ठंडा हो जाने देंगे। रोल सब पूरी तरह ठंडे हो चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इनको इस तरह से कट कर लेंगे। तो जितने बड़े या छोटे पीसेस में आप काटना चाहें उतने कर सकते हैं इनको। तो बस हम इनको इस तरह से कट कर लेंगे। तो अगर आप इनको इस तरह से अभी खाएंगे ना तो ये ऑलमोस्ट मोमो जैसे लगते हैं खाने में। पर अब हम क्या करेंगे, हम इनको बनाएंगे स्प्रिंग रोल्स। तो ये देखिए मैंने सारे रोल्स कट करके रख लिए हैं और अब हम इसके लिए ना फटाफट एक स्लरी तैयार करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने एक बोल में थोड़ा सा मैदा ले लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ 1/4 टीस्पून नमक, मतलब 1/4 कप मैदा है और उसमें 1/4 टीस्पून मैंने नमक डाला है। और इसको हमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एकदम पतली सी स्लरी तैयार करनी है। तो ये देखिए मैंने पानी डाल के इसको अच्छे से घोल लिया है और आप देखिए कितनी पतली स्लरी तैयार की है। और बस अब हम इन रोल्स को इसमें डालेंगे और आप एक फोक ले लें और चारों तरफ से ना अच्छे से इस पर स्लरी लगा दें। तो बहुत मोटी कोटिंग नहीं करनी है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और बस अब हम इनको फ्राई करेंगे। इसके लिए यहाँ पर मैंने एक पैन में तेल गरम किया और आप देखिए बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है तेल, थोड़ा सा ही तेल लेना है और इनको हम ऑयल में डाल के उलट पलट कर अच्छे से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्प होने तक सेक लेंगे।
तो ये देखिए हमारे रोल्स सिककर बिल्कुल तैयार हैं, तो हम इन्हें निकाल लेंगे और बस इसी तरह से हम बाकी के रोल्स भी फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे मोमो स्टाइल स्प्रिंग रोल्स या फिर कहें स्प्रिंग रोल स्टाइल मोमोज़ बन के बिल्कुल तैयार हैं और विश्वास करिए बहुत ही टेस्टी होते हैं और आप इनको बच्चों की पार्टीज़ में बना सकते हैं, शाम को चाय के नाश्ते के साथ बना सकते हैं, बहुत बहुत टेस्टी लगते हैं। तो आप भी ट्राई करिएगा ये रेसिपी एंड आई होप ये आपको भी बहुत पसंद आए। अगली बार आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।